मुसीबत में फंस जाने पर इंसान को वास्तु दोष, शनि दोष, पितृ दोष, काल सर्प दोष, सारे दोष दिखाई देने लगते हैं, लेकिन कभी खुद के दोष दिखाई नहीं देते। 5 रुपए का पेन भी 5 करोड़ का चेक लिखने के काम आ सकता है। इसीलिए कभी किसी को कमजोर मत समझना। वजन अपने लफ्जों में डालना, आवाज में नहीं। याद रखना, फसल बारिश में उगती है, बाढ़ में नहीं। अरे आजकल तो इंसान ही इंसान का रास्ता काटता है। बिल्लियां तो यूं ही बदनाम है। ये दुनिया का उसूल है कि जब तक काम है तब तक तेरा नाम है, वरना दूर से ही सलाम है।